तैयार हो जाइए एक जबरदस्त मुकाबले के लिए। पाकिस्तान की ग्रीन थंडर बनाम इंडिया की ब्लू ब्लेज। दोनों रोबोट कारें निकली फुल स्पीड में, ड्रिफ्ट, बूस्ट और हाई जंप के साथ। लेकिन क्या देख रहे हैं, दोनों ने एक साथ क्रॉस की फिनिश लाइन। ये मैच है टाई, अब फैसला करेगी जनता की वोटें। पाकिस्तानी फैंस लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट करें ग्रीन हार्ट। भारतीय फैंस लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट करें ब्लू हार्ट। The two will break to tie. Tough winner, you get come back.